भाई लोगों के गजब के कारनामे। सबसे पहले ये दोनों भाई को देखो जो कि कितने प्यार से झूले का मजा ले रहा है। और कहावत है ना, किसी का देखौंसी नहीं करने का, नहीं तो गड्ढे के बदले पानी में गिरेंगे। जरा ये दोनों पापा की परी को देखो जो कि नया नया बिजनेस शुरू किया है। क्या? पैसे का लालच दे के स्कूटी चुराने का, पर उसके लिए स्कूटी चलाना भी आना चाहिए।